मिक्स किट मैं सर्च करता हूँ। मिक्स किट लिख के आपको सर्च कर देना है उसको। सर्च करने के बाद आपको जो ये पहले नंबर पे दिख रहा है आपको उस पर क्लिक कर देना है। मिक्स किट है, इसको ओपन कर देना है। इसको ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं इधर इधर वीडियो, अब यहाँ से भी वीडियो भी ले सकते हैं। आपको इधर से मैं साउंड इफेक्ट लगा डाउनलोड करके दिखाता हूँ। साउंड इफेक्ट इस पर क्लिक कर देना है। आपको जिस प्रकार का भी इफेक्ट चाहिए आप उस प्रकार का इसमें लिख के सर्च कर सकते हैं। जैसे मैं इसमें सर्च करता हूँ, हम इसमें फ़नी लिख के सर्च कर लेते हैं। हम लिखते हैं फ़नी फ़नी इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। जब अब देख सकते हैं बहुत सारा फ़नी इफेक्ट आ गया। हम इसे अभी चालू करके आपको सुना देते हैं। तो ये आपको वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट में ज़रूर बताना। तो चलो चलते हैं, अगले वीडियो में मिलते हैं। वंदे मातरम।